हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मेडिकल मोहनिस। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में आज हम सीखेंगे फाइलम प्लेटीहेलमिन्थस के एग्जाम्पल को याद करने के ट्रिक्स। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फिर आज का हमारा ट्रिक है 10 फैंसी सूट्स आर प्लेन। तो चलिए फिर एक्सप्लेन करते हैं, ठीक है। तो फिर 10 से हो गया टीनिया, जिसको अपन नॉर्मली टेप वॉर्म कहते हैं क्योंकि वो टेप के लायक दिखता है, ठीक है। फिर आता है फैंसी। फैंसी से हो गया फैसियोला हिपैटिका, जिसे अपन नॉर्मली लीवर फ्लूक कहते हैं, ठीक है। फिर आता है सूट्स। सूट से हो गया आपका सिस्टोसोमा, जिसको अपन नॉर्मली कहते हैं ब्लड फ्लूक। इसके बाद अपना लास्ट वर्ड आता है वो है प्लेन। प्लेन से हो गया प्लेनेरिया, जिसे हम क्या कहते हैं, कुछ भी नहीं कहते हैं, ठीक है। तो फिर हमारा आज का कंप्लीट ट्रिक हो गया 10 फैंसी सूट्स आर प्लेन, जो कि बहुत ईजी है। बस आपको सेंटेंस याद करना है, फिर आप सारे एग्जाम्पल याद कर सकते हैं। तो फिर आज की वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और बेकार लगा तो डिसलाइक मत करें, ठीक है। और आपको किसी भी टॉपिक से अगर ट्रिक चाहिए तो नीचे कमेंट में ज़रूर बताइए। और लास्ट वर्ड है कि चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ठीक है। तब तक के लिए बाय बाय।